अब मैं इसका बॉडी खोलने लगाऊँ। ये इसकी बॉडी है और ये इसके अंदर फ़ैन है। ये मैकेनिकल फ़ैन है ये वाला, ये कौन सा, ये फ़ैन है, ये इसके अंदर मोटर है और ये स्विच है और इसमें डायोड लगा है। डायोड चेक करते हैं कंटिन्यूटी में। मैं इसके आपको डायोड करने के लिए दिखाता हूँ, डायोड कैसे चेक करते हैं। ये नंबर है इसका IN 500 539 नंबर है इसका। आपको चेक कराता हूँ कंटिन्यूटी। ये है कंटिन्यूटी, इस पर चेक करते हैं डायोड को। अक्सर डायोड को इस पर चेक करते हैं। अगर ये बजर दे दे तो ये ठीक है फॉरवर्ड में। और मैं चेक कराता हूँ आपको। जो ये पॉजिटिव है ना, ये पॉजिटिव, ये आपने लगाना है इस साइड पे जो सिल्वर कलर का है, और जो ब्लैक है इसको ब्लैक वाली साइड पे लगाना है। ये मैं लगा दिया ब्लैक वाली साइड पे। अब मैं ये लगाऊंगा सिल्वर वाली साइड पे। ये देखें, ये बजर बोल रहा है बजर। अब हम दूसरी रिवर्स बायस पे करते हैं। जो नेगेटिव है उसको सिल्वर पर और जो पॉजिटिव है वो इस कर। ये देखें, ये बजर नहीं करता, इसका मतलब ये ठीक है, ये ओके है। अब हम इसका मायना करते हैं। ये है इसमें, ये इसमें 4 डायोड लगे हैं, रेक्टिफायर की शक्ल में बने हुए हैं ये। और जो आपको ये चीज़ नज़र आ रही है, ये सेंसर स्विच है जो कि हीट को बर्दाश्त करता है। जब हीट ज़्यादा हो जाती है तो ये ट्रिप हो जाता है। तो ये कहते हैं इसको, ये कॉइल टाइप है जो कि हीट को आगे करता है। ये पंखा है, अगर ये एंटी क्लॉक चलता है, एंटी क्लॉक चले, अगर ये एंटी क्लॉक चले तो ये इसका मतलब ये हवा आगे की तरफ फेंक रहा है। अगर ये क्लॉकवाइज चले तो ये पीछे आगे आप की तरफ हवा फेंकेगा, क्योंकि हमने हवा जो हॉट हवा जो बालों को, एयर को सुखाने के लिए इस्तेमाल होती है, तो उसके लिए एंटी क्लॉक इस्तेमाल होती है। आगे जो है ना कॉइल, उसकी हीट होती है। जब पंखा ब्लो करता है तो ये हीट निकलती है आगे से। मैं को चेक कराता हूँ। ये मैंने शूज लगा लिया। अब मैं इसका ये चीज़ चेक करने लगा। ये इसका पंखे को ऐसे आराम से निकालना, ठीक है। बढ़िया, इसमें मैकेनिकल फॉल्ट था। मैं क्योंकि डायोड भी इसके ठीक है, अंदर से इसके डायोड ठीक है। ये डायोड जो आपको नज़र आ रहे हैं, जो ये रेड कलर का नज़र आ रहा है, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ठीक है। मैं आपको चेक कराता हूँ। ये जो आपको चीज़ नज़र आ रही है, ये 3.7 वोल्ट है। इसके स्टार्टिंग में ये 1.4 वोल्ट में स्टार्ट होती है और मैक्सिमम जो है 5 वोल्ट तक चलती है। ये DC, ये इसमें कम वोल्ट किए हुए हैं, ये इसमें जाती है, ठीक है ना। ये मैं बैटरी भी चेक की है, मैं को चेक कराता हूँ भी इसमें क्या फॉल्ट है। ये मेरे पास DC मशीन है,
AID जो मैं आपको लिंक सेंड करूँगा इसमें डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। अब मैं इसकी मोटर चेक करनी है। ये 5 वोल्ट है और ये आउटपुट है, ये आउटपुट है और मैं उसमें आउटपुट देनी है इसको देनी है कितनी वोल्ट मैंने देनी है इसको। अभी मैंने देता हूँ, अभी मैं चेक करूँ। ये मैंने पॉजिटिव दी है, ये नेगेटिव को ये लगाया, ये लगाया, ये बड़ी जो ये आपको ये नज़र आ रही है, ये जो पॉजिटिव, ये जो रेड कलर नज़र आ रहा है ये पॉजिटिव है। इसको पॉजिटिव लगाते हैं। ये देखिएगा, ये चलेगी अभी। ये देखिए 0 पॉइंट, जब पंखा नहीं लगा होता है ये 0.6 वोल्ट पे ऑन हो जाती है। ये मैं पंखा लगाता हूँ। अब ये ऑन होगी, ये अब ऑन हो गई है, देखिएगा। अब मैक्सिमम करता हूँ, मैक्सिमम इसके। ये देखें, वो जहाँ मेरा हाथ है ये वाला इस तरफ फेंक रही है। ये कॉइल जब चलती है ये चीज़ इस पर चलती है। इसका मैकेनिकल फॉल्ट ये था कि ये जो साइड पे है ना, ये गर्म हो गया था, ये मेल्ट हुआ, गर्म हो के मेल्ट हो गया था ये। इसकी वजह से इसका जो साइड वाली जो होती है पंखा जो होता है इसमें वो ख़राब हो गया था। अब मैं इसका ये चीज़ जहाँ पंखा ज़्यादा लग रहा है, ये देखिएगा पंखा इस साइड पे लग रहा है, इस साइड पे जब मोटर आती है तो ये पंखा इधर टच हो जाती है, इसी वजह से मोटर जाम हो जाती है। तो इसका मैकेनिकल फॉल्ट ये बना। अब हम ये इसमें फिक्स करते हैं। आप ये देख रहे हैं जो दूसरा है, एक ये और ये दोनों इसकी सीट पे हैं। वो जो नज़र आ रहा है ये दोनों जो सामने नज़र आए, आगे पीछे ना हो, इसकी वजह जो सेटिंग आपकी ख़राब हो जाएगी।
तकरीबन ये सारा सेट हो गया। यहाँ से मुकम्मल ये प्रेस करना है, ये जो जा रहा हूँ 1 2 3 और 4 ये दोनों इसके अंदर प्रेस करने हैं। जब इसके मुकम्मल बैंड हो जाए तो ये इसके अंदर डाल दीजिए। पहले हमने इसके पेच लगाने हैं। आपने इसके अंदर जो चीज़ नज़र आ रही है, ये जो अंदर है ना, ये सिल्वर कलर का है, ये दोनों इसे प्लस की शक्ल में सीधे आए। इसमें जो हवा का ब्लो है सीधा इसी तरह आएगा। अगर आप टेढ़ा कर दो तो सीधा नहीं आएगा। इस तरह नहीं करना। इस तरह जो ये साइड नज़र आ रही है आपको, ये आपने बिल्कुल सीधा सामने लाना है। ये ठीक हो गया। अभी इसके बटन को प्रेस कर देते हैं। अब उनके ये आगे पीछे हो गया इसकी कनेक्शन। चलो कोई बात नहीं। बिल्कुल प्रॉपर सही बैठ गया ये। हम इसकी बॉडी को ऊपर कर देते हैं। मुकम्मल तैयार हो गई है। इसमें मैकेनिकल पार्ट